अस्सलामुअलैकुम, दिस आयशा एंड वेलकम टू आयशाज़ कुज़ीन। आज आपको सिखा रहे हैं स्ट्रॉबेरी जैम बनाना ओनली 2 इंग्रेडिएंट्स के साथ। आइए देखते हैं कैसे बनता है। आपको स्ट्रॉबेरीज चाहिए फ्रेश, हाफ के जी ले लें और 1 कप शुगर चाहिए। ये 2 इंग्रेडिएंट्स हैं और इसके साथ हम बनाएंगे। आप स्ट्रॉबेरीज को बारीक बारीक काट लें और उसमें शुगर ऐड करके उसको मिक्स करके अच्छे से 3 to 4 आवर्स रूम टेम्परेचर पर छोड़ दें। अगर आपने ओवरनाइट छोड़ना है तो आप फ्रिज में छोड़ सकते हैं। ऑलवेज ट्राई कि होममेड हो हर चीज़, क्योंकि हमारे बच्चों ने खाना होता है और बच्चों की सेहत पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। और आप खुद भी अंदाज़ा लगाएंगे, जब आप बनाएंगे तो आप खुद भी अंदाज़ा लगाएंगे कि ये होममेड जो है वो बाज़ार के बने हुए से कितना डिफरेंट है। जी 3 घंटे गुजर गए हैं और 3 घंटों के बाद ये फॉर्म आई है। चीनी ने अपना पानी छोड़ दिया है और अब हम इसको पैन में डालेंगे पकने के लिए। ये हमने पैन में डाल दिया पकने के लिए और इसको अच्छे से पकाएंगे। जब ये अच्छी तरह पकना शुरू हो जाएगा, टेक्स अबाउट 15 मिनट्स के बाद ये इस तरह से पकना शुरू हो जाएगा और इसके ऊपर जो फ्रोथ आएगा इस तरह से लाइट सा वाइट सा, वो आपने निकाल लेना है। दैट्स नॉट गुड। तो जब वो निकालेंगे और मज़ीद पकने के लिए इसको छोड़ देंगे तो उसके बाद इसकी ये शक्ल आ जाएगी। और आपने साइड्स भी उतार लेनी है, साइड से स्क्रैप डाउन कर लेना है और इसको मैश करना है अच्छे से, ताकि वो जो स्ट्रॉबेरी है वो जो गल गई है तो उसको मैश कर दें। वो उसमें कुछ रह जाएगा तो वो अच्छा लगेगा जब आप ब्रेड पे लगाएंगे और चंक्स उसके मुंह में आएंगे तो देन यू विल फील गुड। और इसको चेक कर तरीका भी है एक, कि आपने इसको गरम गरम प्लेट में डाला और थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया। जब आप ये देखें ये गिर रहा है और ये ठंडा होने के बाद देखें ये बिल्कुल भी साइड्स अपनी जो है वो नहीं मूव कर रहा और ये गर्म है। आप देखें कि इसका बॉटम जो है फ़ौरन फिल हो जाता है। ये भी एक तरीका है देखने का। और जब ठंडा हो गया है तो इसने बॉटम जो है वो अपना छोड़ना शुरू कर दिया है, आपको इसमें नज़र आ रहा है। और आपने शीशे की बॉटल लेनी है, उसको पानी में अच्छे से बॉयल करके ड्राई कर लेना है, उसमें आपने इसको सेव करना है। प्लास्टिक की बॉटल में कोशिश कीजिएगा कि ना सेव करें, और अगर सेव कर रहे हैं तो उसको जल्द अज जल्द यूज़ कर लें, क्योंकि ये ज़्यादा देर पा रहेगा शीशे की बॉटल में। ये आपने फिल कर लिया, ये इसकी फाइनल फॉर्म है। आप पे लगाएं एंड यू कैन सी द कलर। जैसे जैसे ये पकेगा उसका कलर जो है वो डार्क हो जाएगा और आपका ये स्ट्रॉबेरी जैम रेडी है। आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल और हमें फॉलो कर सकते हैं आप फेसबुक पे, इंस्टा पे और पिंटरेस्ट पे। आई होप आप ज़रूर करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।